हेलो दोस्तों, मेरा नाम मुकेश महाराष्ट्र जलगांव से। आज हम इस पैनल को हाथ से बॉन्डिंग करेंगे। आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये देखिए मैंने इसको शोल्डर कर दिया है अच्छी तरीके से, ठीक है। और मैंने तो सोर्स स्कोप को भी शोल्डर कर लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे कि इसको मैनुअली शोल्डर से तो बॉन्डिंग करेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो सिंगल कॉप का पैनल है, तो करना स्टार्ट करते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था कि मैं आपको शोल्डर से बॉन्डिंग करके दिखाऊंगा। तो देखो मेरा पैनल रेडी हो चुका है, ये देखिए, ये देखिए। देखा आपने? तो मैंने इसको शोल्डर से बॉन्डिंग किया। एक साइड आपको ये देखिए, ये देखिए, देखा आपने? तो थैंक यू दोस्तों, पिक्चर भी हमारी बन चुकी है कंप्लीट, ये देखिए। धन्यवाद।